सबको लगता है कैबिन क्रू मतलब सिर्फ घूमना, मज़े करना और एंजॉय करना। इवन मेरे भी बहुत सारे दोस्त हैं जो मुझे हमेशा बोलते रहते हैं कि वाह यार तेरे तो मज़े हैं, तू सिर्फ घूमती रहती है। पर एक्चुअल जो है वो मुझसे ये कोई नहीं पूछता कि यार तू कितना थक जाती होगी, या फिर देखो 1 या 2 बजे उठ के फ़्लाइट पर जाना पड़ता है। कभी भी कोई भी सिचुएशन हो जाती है, पैसेंजर्स को मेडिकल इमरजेंसी हो जाती है, फ़्लाइट डिले हो जाती है, या फिर मुझे कभी पूरी फ़्लाइट में खाना खाने को नहीं मिलता, या फ़्लाइट में कभी-कभी मुझे वॉशरूम जाने को भी नहीं मिलता है। एंड दिस स्टोरी इज़ नॉट अबाउट मी, दिस इज़ फॉर द एवरी कैबिन क्रू। आप जब तक कैबिन क्रू की लाइफ़ को हम सिर्फ बाहर से जज करते हैं दैट येस दिस इज़ वेरी एन्जॉइंग जॉब, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है बिकॉज़ वी आर यूज्ड टू बिलीव ऑन द कंटेंट विच वी आर सीइंग। बट जो बैक ऑफ द कैबिन क्रू जॉब है ना, जिसका कंटेंट भी आप नहीं देखते हो, दैट इज़ एक्चुअली अ डिफ़िकल्ट एंड अ रियल वर्ल्ड। एंड इसीलिए किसी भी चीज़ को जज करने से पहले ना ऑलवेज़ ट्राई टू feel their foot also. Bye and subscribe my channel. Bye bye.